मैं बारिश नहीं बरसा सकता, बारिश तू ही बरसाएगा। अब जो भी है मैं आ गया और मुझे खाली ना लौटाना। लिखा कि फिरौन के वापस पहुंचने से पहले पहले बारिश शुरू हो चुकी थी। फिरौन, हजरत फिरौन इतना करीम रब है, वो इतना करीम है। तुम तो सारे नबी अलैहि सलाम की उम्मत ही बैठे, तुम्हारे पास तो हजरत टैग ही बहुत बड़ा है। हाँ, तुम्हारे पास तो टैग ही बहुत बड़ा है, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह।